बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं किचन विद सबारिफ। आज हम बनाने जा रहे हैं शाही डिलाइट। उसके लिए मुझे चाहिए सेब, अमरूद, क्रीम, कंडेंस मिल्क, जेली और मौसमी और कुछ बिस्किट्स और कुछ चॉकलेट्स। ठीक है, बिस्किट्स को आपने कर लेना है क्रश, जैसे कि मैंने कर लिया। और मैंने नीचे लेयर लगा दी बिस्किट की और क्रीम की। लगाने के बाद मैंने एप्पल रख दिए। ठीक है, ये आप किसी भी तरह लेयरिंग कर सकते हैं। ठीक है, एप्पल के बाद मैंने बिस्किट की दोबारा लेयरिंग कर दी और इस पर अब मैं करूँगी क्रीम लगाऊंगी। और देखिए मैं किस तरह से क्रीम लगा रही हूँ। अच्छा जी, ये मेरी आप ही हेल्प कर रही हैं साथ मेरे। और ये अब हम डाल देंगे इसमें कंडेंस मिल्क। ये लेयरिंग जिस तरह मैं बता रही हूँ ज़रूरी नहीं है आप इसी तरह करें, आप अपनी मर्ज़ी से भी कर सकते हैं, जिस तरह मर्ज़ी कीजिए। और ये बहुत ही आसानी से बनने वाली चीज़ है। और ये देखिए मैंने चॉकलेट्स भी डाल दी, इसमें कटिंग करके डाली है मैंने, आप पूरी पूरी भी डाल सकते हैं। तो दोबारा मैंने क्रश किए हुए बिस्किट डाल दिया। आप वैसे भी बिस्किट डाल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है क्रश किए हों। तो जी मैंने दोबारा क्रीम की तो ऊपर दोबारा मैं अब लगाने लगी हूँ कंडेंस मिल्क। तो ये देखिए मैंने कंडेंस मिल्क की दोबारा एक लेयर बिठा दी इस पर। और ये देखें, इसके बाद अब मैं लगाने लगी हूँ अमरूद। आप इसके बीज निकाल के भी लगा सकते हैं और बीजों के साथ भी लगा सकते हैं, ये आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है कि आपको पसंद है या नहीं। और इस पर अब मैं दोबारा लगा दूंगी क्रीम। क्रीम के बाद अब मैं दोबारा लगाऊंगी चॉकलेट। चॉकलेट के बाद थोड़ी सी क्रीम थी तो मैंने वो भी लगा दी। और फिर कंडेंस मिल्क। इसमें से आपको जो से ज़्यादा चीज़ पसंद है आप उसकी सबसे ज़्यादा लेयरिंग कर दें। लेयरिंग करने के बाद आप बस आपने ये याद रखना है कि आपने कंडेंस मिल्क और क्रीम की टॉपिंग करनी है और उसके बाद ऊपर फ्रूट्स रखने हैं। और ये मैंने मौसमी रख चुकी हूँ। ठीक है, मौसमी रखने के बाद देखिए जैसे कि मैंने आपको कहा क्रीम और कंडेंस मिल्क की आप लेयरिंग करेंगे, फिर आप कुछ और करेंगे। ठीक है, फिर ऊपर किसी भी किस्म के फ्रूट की आप लेयरिंग करेंगे। तो ये देखिए मैंने कंडेंस मिल्क लगा लिया और इसके बाद चॉकलेट्स। और ये देखिए माशाल्लाह मैंने जेली की भी लगा दी लेयर और ऊपर बिस्किट्स। आप किसी भी किस्म के किसी भी टेस्ट के बिस्किट ले सकते हैं, बस मीठे होने चाहिए। ये देखिए जैसे कि मैंने आपको कहा अब वो लेयर ख़त्म हुई तो अब मैंने दोबारा क्रीम की लगाई। ठीक है, और ये कुछ मैं एप्पल साइड पे रख रही हूँ ताकि ऊपर थोड़ा डिकोर करने के लिए मेरे मदद देंगे जी। तो ये देखिए मैंने एप्पल लगा दिए और ऊपर मैं और क्रीम ऐड कर रही हूँ। ये बहुत बहुत ज़्यादा हेल्दी है माशाल्लाह। ये शाही डिलाइट आप बच्चों को ज़रूर खिलाइए। और ये साथ जाएगा जी हमारा कंडेंस मिल्क। बर्तन अच्छे से साफ़ किया करें, यही रिक्वेस्ट है सबसे। रिस्क को ज़ाया मत किया करें। तो अब मैं क्या करने वाली हूँ कि मेरे पास जो दूसरी प्लेट थी जेली की उसके क्यूब्स कर लूँगी। और ये कुछ बिस्किट रह गए तो मैंने सोचा ये भी लगा दूँ, तो ये भी मैंने सारे ख़त्म कर दिए। तो अब मैं वो जेली के क्यूब्स कर चुकी हूँ ताकि ये लगेंगे प्यारे जब हम इसको ऊपर फैलाएंगे। ये मैं क्यूब्स कर लूँगी। आप अपनी मर्ज़ी की शेप दे सकते हैं, किसी भी तरह की टूल लेकर उसकी कटिंग कर लें। तो ये मैंने कटिंग की जेली की और मैंने ये ऊपर लगा दी। और इसके साथ अब मैंने सोचा दोबारा ही थोड़ी सी चॉकलेट लगा दूं ताकि और अच्छी लग जाए हमारी डिलाइट। जो एप्पल रखे थे वो भी मैं इसके ऊपर लगा दूंगी। तो जी ये देखिए ये तैयार है। अगर आपको पसंद आई वीडियो तो इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अल्लाह हाफिज़।